हेलो दोस्तों। मान लीजिए आप अपना माउस चला रहे हैं, चलाते चलाते वो काम ही नहीं कर रहा है, तो इस वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा कि कैसे आप उसे फिक्स कर सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से, वो भी अपने घर बैठे मतलब फ्री में। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। मैं पहले आपको दिखा रहा हूँ। मेरी राइट क्लिक तो वर्क कर रही है, लेकिन लेफ़्ट क्लिक वर्क नहीं कर रही है, तो मैं इसी को फिक्स करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। देख लीजिए, मैं यहाँ से बार बार दबा रहा हूँ लेकिन ये कुछ हुआ नहीं रहा है। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू विदाउट वेस्टिंग आवर दिस प्रीशियस टाइम, बिकॉज टाइम इज़ प्रीशियस। एंड मैं आपको दिखा रहा हूँ, राइट क्लिक मैंने किया, ये देख लीजिए राइट हो गया। तो वैसे तो मैं राइट क्लिक से ही अपना माउस कंप्यूटर चला सकता हूँ, लेकिन मैंने सोचा एक सोल्यूशन ही दे दूँ। मैं इसको कई दिन से इस्तेमाल करते आ रहा हूँ, जब जब मेरा माउस बेकार हुआ है। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू विदाउट वेस्टिंग आवर दिस टाइम। एंड बहुत ही सिंपल एंड ईजी ट्रिक है गाइस। वीडियो को आप इन तक ज़रूर देखेंगे, तब तक आपको समझ में आ जाएगा। ये देख लीजिए, यहाँ से कुछ रिफ्रेश उफ्रेश में चाहे जितना बार दाब दूँ, ये वाली राइट क्लिक ही दबती है मेरा, और लेफ्ट तो कुछ काम ही नहीं है। ये देख लीजिए ब्लैक डॉट मेरे कंप्यूटर का इतना बड़ा हो गया, मतलब एज यू नो कि ब्लैक डॉट बहुत ही ज़्यादा बेकार होता है, मतलब बड़ा हो जाता है। एंड चलिए वीडियो करते हैं शुरू। आपको अपना माउस को खोल लेना होगा। ये देख लीजिए जो चार्ट है दिख रहा है। पहले तो आपको वहाँ पे एक कुछ गोला गोला रहेगा, वो आप निकाल के हटा सकते हैं। फिर उसके बाद में यहाँ से आप इसे खोल लीजिए बहुत ही आसानी से। आप इसमें किसी भी सीज़र ऊज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड खोलने के बाद आपको चाहिए एक परफ्यूम। आप चाहे जो सा परफ्यूम ले लीजिए दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल एंड ईजी ट्रिक है, मैं आपको बता रहा हूँ। अब आप कहोगे भाई परफ्यूम का क्या काम है। पहले तो मेरे को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि ऐसा होता है, लेकिन मैंने 2-4 बार ट्राई किया एंड हो गया। एंड सीज़र से आप इसे खोल लीजिए आसानी से। पहले आप देख के चौंक जाएंगे गाइस, देख के चौंकने वाले नहीं, आप एक बार ट्राई करके तो और चौंकेंगे। तो खोल लेने के बाद यहाँ से आपको कुछ इस तरीके से कवर रिमूव कर देना है। एंड रिमूव कर देने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये देख लीजिए, इस साइड मेरा है राइट क्लिक जो कि वर्क करता है, और मेरा उस साइड है लेफ़्ट क्लिक जो कि ये जो देख रहे हैं ना आप, एक माइनस टाइप का बनाया गया है, यही हमारा क्लिक है। एंड उधर भी एक क्लिक है। एंड ये जो हमारा है ना, ये देख लीजिए, ये रही हमारी लेफ़्ट क्लिक जो कि वर्क नहीं कर रही है। तो इसमें सिंपली से करना क्या होगा, आपको परफ्यूम डाल देना होगा, सिर्फ इसमें डालना होगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ मैं कैसे डालता हूँ। मैं ऐसे करता हूँ, फिर उसके बाद ढक्कन में आराम से निकाल लेता हूँ दाब के। आप कोई सा भी परफ्यूम डाल सकते हैं गाइस। वैसे तो मैंने सब परफ्यूम को ट्राई नहीं किया है, लेकिन हाँ गारंटी दे रहा हूँ कि सब में ही चलेगा। एंड ये देख लीजिए मेरा परफ्यूम निकल आया है। एंड इसको आसानी से आपको डालना होगा। देख लीजिए आप इधर उधर मत गिरे, वरना दिक्कत आ सकती है। एंड गाइस मैं आपको एक और प्रिकॉशन बता दूं कि आपको डालने के बाद 2-3 घंटा माउस को ऑन नहीं करना है। अदरवाइज गाइस, फॉर एग्जांपल, वो आपका वाटर इधर भी है इधर भी है, एंड वो दिक्कत कर सकता है गाइस। एंड ज़्यादा भी आप मत डालिएगा, जिस वाले में है उसी वाले में आप डालिएगा। मैं अगर आप चाहते हैं कि दूसरे वाले में भी डाल लें तो इस तरीके से, जैसे कि आप देखो इस तरीके से डालिए, लेकिन आप दूसरे वाले में मत डालिएगा। मेरा दूसरा वाला भी अच्छे से वर्क नहीं कर रहा था ना, इसी कारण मैं डाल रहा हूँ। अब वैसे तो आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन इस वाले में मतलब दूसरे वाले में अगर आप डाल देंगे भी तो ज़्यादा कुछ नहीं होगा। तो बहुत ही सिंपल एंड इजी मेथड होता है गाइस। एंड फिर उसके बाद इसको थोड़ा सा 5 मिनट आप सूखने के लिए रख दीजिए। एंड मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसे घामों में मत रखें, मतलब चाहे जहाँ पे आप रख दीजिए ऐसे ही खुला छोड़ के रख दीजिए। एंड फिर उसके बाद जब ये सूख जाएगा ना गाइस, तो मेन आता है कि आप इसको लगा के डायरेक्ट देखें ना, मतलब कि जल्दी ही, मतलब इसे 1-2 घंटे बाद आप इसे लगा के तब चालू करें, मतलब इसका ऑन ना करें बटन को, अदरवाइज़ प्रॉब्लम आ सकता है। तो गाइस इसको आपको मैं करके दिखा देता हूँ। पूरे नट को टाइट कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है, कि ऐसे ही, मतलब ऐसे ही। तो ये चारों नट को, मतलब तीनों नट को आराम से लगा दीजिए आप। एंड गाइस बहुत सावधानी से, क्योंकि गाइस इसमें का एक भी पार्ट टूट गया तो बहुत दिक्कत आ सकती है। ये देख लीजिए। तो ये, तो गाइस मैं आपको कुछ भी ओपन करके दिखा देता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे देख लीजिए, मैं अब इस वाली बटन से इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। बहुत ही सिंपल सा है गाइस। तो गाइस
अरे भैया ओपन हो जा। तो गाइस मेरा अभी अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने माउस को ज़्यादा देर तक नहीं रखा। लेकिन गाइस कुछ दिन मतलब आप अगर आधा घंटा भी देर रख देते हैं ऐसे ही तो आपका अच्छा खासा वर्क करने लग जाता है। एंड कभी कभी वर्क करता है, फिर उसके बाद कभी कभी नहीं करता। तो आप इसे, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप 1-2 घंटे रखें। वैसे तो मेरा वर्क कर रहा है अच्छा खासा, लेकिन थोड़ा थोड़ा फंस रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने माउस की क्लिक को ठीक कर सकते हैं, चाहे वो लेफ़्ट क्लिक हो चाहे वो राइट क्लिक हो। मैंने इसे एक फॉरेन वीडियो में देखा था जो कि इंग्लिश